Hey guys, welcome back to my channel. Thank you so very much for tuning in. For those who are watching me for the first time, hello, this is Jyoti and you're watching me. I don't know from where, but I am vlogging from Manipur. Okay, so yeah, धीरे धीरे करके स्लोली करके वी आर मूविंग, फैमिली मेम्बर्स ऐड होते जा रहे, विच इज़ अ वेरी नाइस थिंग. So welcome to another vlog and Kurumsari. So what's new? क्या कर रहे हो आप लोग? कई तौरे नुंगारिब्रो mayam. Comment down below. How are you all? Good thing is कि मणिपुर में फ़िलहाल अनलॉकडाउन लग रहे हैं, which is nice, and I hope this continues for really long. And I hope कि सभी लोग गाइडलाइंस फॉलो कर रहे हैं. आई होप कि बस ये प्रॉब्लम्स जो है, जो भी हमारे लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही हैं, सब ख़त्म हो जाए धीरे धीरे करके. एंड आज का वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि मेरे पास कुछ बहुत स्पेशल है. मणिपुर में तो रेनी सीज़न स्टार्ट हो चुका है एंड इट्स रेनिंग लाइक ओ माय गॉड. मतलब हमारी मणिपुर की धरती कब से प्यासी है, ऐसा कुछ रेन हो रहा है. इट्स रेनिंग सो मच एंड ओ माय गॉड द वेदर, सडनली जो वेदर चेंज हुआ है, it's cold and you guys know by now. जो मेरे पुराने फैमिली मेम्बर्स हैं उनको पता है, the moment cold approaches, a lot of health issues जो मुझे आने शुरू हो जाते हैं. I'm allergic to this cold weather and then immunity मेरी इतनी strong नहीं है, इसलिए मुझे अपनी immunity को boost करने के लिए काफ़ी कुछ करते रहना होता है. बहुत टाइम से बहुत सारे चीज़ों पे रिसर्च चल रही है कि क्या खाएं, क्या पिए, ऐसा क्या करें जिससे इम्यूनिटी बूस्ट हो जाए और ज़्यादा मेहनत भी ना करना पड़े. बिकॉज राइट, आप ग्रीन जूसेस पियो एंड वगैरह वगैरह वगैरह. बट ऑनेस्टली हम सब ये 2 या 3 या 4 दिन तक ही फॉलो कर पाते हैं. उसके बाद वी कैन कम बैक टू अ नॉर्मल लाइफ जहाँ हम फ्रिज से निकाल के कुछ भी उठा के खा लेते हैं. तो मैं तो वैसी ही हूँ. तो एंड मोर ओवर मुझे कुछ केमिकल वाला भी नहीं चाहिए. बिकॉज आपको पता है मेरे चैनल पर मैं जो भी दिखाती हूँ, वॉट एवर आई शेयर विथ माई फैमिली मेम्बर्स, विथ माई यूट्यूब फैमिली मेम्बर्स, वो सब केमिकल फ्री होता है. आई यूजुअली गो फॉर ऑर्गेनिक, आई यूजुअली गो फॉर आयुर्वेदिक हर्बल स्टफ्स. तो इम्यूनिटी की जब बात की जाए, सर्दी ज़ुकाम की बात की जाए, नॉट सो हैपनिंग थ्रॉट की बात की जाए, हेडेक की बात की जाए, या कुछ भी जो कोल्ड से रिलेटेड है, उसका सल्यूशन मैंने तो ढूंढ लिया है, विच इज़ ऑब्वियसली विथ नो साइड इफ़ेक्ट्स, समथिंग विच हैज़ नो केमिकल्स इन इट, समथिंग विच इज़ 100% प्योर. एंड ऑफ कोर्स ऐसी चीज़ें ही मेरी बॉडी को सूट करती हैं, तो मैं यही चीज़ें आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ. तो मैंने समथिंग वेरी रिसेंट शुरू किया है कंज्यूम करना. ये कोफॉल. येस, आई थिंक कोफॉल एक बहुत ही नामी ब्रांड है एंड वी ऑल हैव हर्ड अ लॉट अबाउट कोफॉल. मैंने कोफॉल पहली बार ट्राई किया एंड आई कैन क्लियरली सी अ लॉट ऑफ डिफरेंस इन माई हेल्थ. विंटर अप्रोच हो चुका है मणिपुर में तो एटलीस्ट, एंड सो फार टच वुड मुझे अभी तक कोई इशू नहीं आ रही है. वरना बाई नाउ मुझे हेडेक एंड देन मेरा इम्यूनिटी, तो क्योंकि आपको पता है कितना स्ट्रॉन्ग है, तो मुझे ये कोल्ड फीवर की सिम्टम्स तो शुरू हो ही जाते हैं, फीवर्स तो शुरू हो ही जाते हैं. बट थैंक्स टू दिस लवली ब्रांड कोफल के मैं कुछ प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ. इनका सबसे बेस्ट जो मुझे लगता है वो है ये इम्यूनिटी टैबलेट्स. मैं 1 by 1 इन चीज़ों को दिखाऊंगी आपको प्रॉपरली. आप भी देखो, और अगर आपको इनमें से कोई भी प्रोडक्ट पसंद आता है, मैं आपको यहाँ पे 4-5 चीज़ें दिखाऊंगी. जैसे सबसे मेरा जो फेवरेट है वो है ये इम्यूनिटी टैबलेट्स. इसके बाद जो मुझे बहुत अच्छा लगा है वो है ये आयुर्वेदिक कफ सिरप. बेस्ट चीज़ ये है कि इसे पीने के बाद आपको नींद नहीं आएगी. सो येस, विच इज़ अ वेरी वेरी गुड थिंग. तो मुझे कुछ ऐसा ही चाहिए क्योंकि जनरली कफ सिरप पी के हम सब सो जाते हैं, तो मुझे सोना नहीं है. आई एम अ मॉम, आई एम एन एक्टिव मॉम, मुझे बहुत सारे काम होते हैं. एंड वन वेरी वेरी गुड थिंग इज़ दिस गार्गल.
कोफल का गागल बहुत अच्छा है। ये वो जिस इरिटेशन इन थ्रोट्स जो हमारे होती जनरली, एंड वैसे भी मुझे लगता है ऐसा कुछ अभी हमें रेगुलरली यूज़ करना चाहिए, स्पेशली वो लोग जो रेगुलरली ऑफिस जा रहे हैं या कहीं बाहर जा रहे हैं। जैसे माई वर्क, आई एम लाइक वर्क फ्रॉम होम, है ना। तो बट अगर जो आप बाहर जा रहे हो एवरीडे, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू कीप योर थ्रोट नीट एंड टाइडी एंड क्लीन, क्योंकि आपको पता है आप घर क्या ला सकते हो, अपने कौन से वायरस ला सकते हो। तो यस, ये गागल बहुत ज़रूरी है। एंड ऑफ कोर्स रब, मतलब कोल्ड फीवर के बारे में बात करें, कोल्ड के बारे में बात करें और रब के बारे में बात ना करें, ये हो नहीं सकता। तो कोफल का ये बहुत ही क्यूट सा एक रब भी है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। एंड इन सब के अलावा जो, जैसे मैंने कहा, इम्यूनिटी टैबलेट्स जो मेरा फेवरेट है, इसके अलावा अगर मेरा कुछ फेवरेट है तो वो है ये च्यूइंग टैबलेट्स। ठीक है, ये 60 टैबलेट्स आते हैं कोफल के। ये च्यूएबल है, आप मुंह में डालो, च्यू करो आराम से, टेस्ट भी बढ़िया है। ये आपको रिलीव करती है आपके सारे थ्रोट प्रॉब्लम से। सॉरी, मैंने माइक ही कवर कर दिया। गाइस, मैं आपको सुनाई तो दे रही हूँ ना। जहाँ जहाँ आपको वॉल्यूम थोड़ा लो होगा ना, प्लीज़ थोड़ा मेहनत कर लेना यार, थोड़ा वॉल्यूम इंक्रीज़ कर लेना। मुझे आदत नहीं है, मैं भूल जाती कि मैंने माइक लगाया हुआ है। तो पर गाइस देखो, मैंने एफर्ट्स डाले हैं, क्योंकि मुझे पता है मेरे वीडियोस में कई बार ना साउंड के इश्यूज़ होते, तो मैंने अब माइक लगाना शुरू कर दिया। कई बार तो मैं खुद भूल भी जाती हूँ। मेरे वीडियोस इतने रॉ होते हैं ना, इतने नेचुरल होते हैं। आई लिटरली फील कि मैं अपने ऑडियंस से ऐसे बात करी, 1 to 1 बैठ के बात करी, तो मैं भूल जाती हूँ कि मैंने क्या क्या गैजेट्स लगा रखे हैं, आसपास क्या है, लाइटिंग कैसी है, आपको आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही। तो आई नो कि आप मुझे ऐसे ही प्यार करते हो, सो इट्स ओके, है ना। चलो फिर मैं आपको बताती हूँ ये अमेजिंग टैबलेट्स के बारे में और इनके अमेजिंग बेनिफिट्स के बारे में। इनमें से अगर आपको कोई भी चीज़ें पसंद आए तो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से अपने लिए ऑर्डर कर सकते हो, अपने लिए ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। तो चलो, ये बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक 100% नेचुरल ऑर्गेनिक चीज़ों के बारे में आपको बताती हूँ। एंड ऐसी चीज़ें आपको अपने लाइफ में ऐड करनी चाहिए। स्टे अवे फ्रॉम केमिकल्स जितना ज़्यादा हो सके। चलो देखते हैं क्या क्या है। So guys, Charak Pharma presents Kofol series of tablets and syrups for you, जिस पे फर्स्ट हम देख रहे हैं हमारा इम्यूनिटी टैबलेट। आप प्राइस देख सकते हो स्क्रीन पे, 175 है और इसमें आपको मिलेंगे 60 टैबलेट्स जो इस तरह से दिखते हैं। ये देखो, येलो येलो सुंदर से कलर के। 1 to 2 टैबलेट्स आपको डेली लेने हैं। इम्यूनिटी टैबलेट्स मीन्स डेफिनेटली दिस करना बूस्ट योर इम्यूनिटी, रेस्पिरेटरी सिस्टम को ठीक करता है। बहुत सारे आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं इस पे, जैसे हल्दी, तुलसी, गिलोय एक्सेट्रा। हम आ चुके हैं अब हमारे कफ सिरप की तरफ। तो कोल्फो की कफ सिरप अमेजिंग है। ये प्राइस फॉर जस्ट 85 रुपीज़, शेल्फ लाइफ 3 साल की है, नो साइड इफ़ेक्ट्स। फ्लेवर इसकी ज़रा सी मिंटी है, सो आपको बहुत ही रिफ्रेशिंग सा फील आएगा। ये बेस्ट इसलिए है क्योंकि ये नॉन ड्राउजी फॉर्मूला से बनता है, नॉन अल्कोहलिक है, इसलिए कम्प्लीटली फैमिली सेफ़ है। ये वेट एंड ड्राई बोथ कफ के लिए है, तो आपको सेपरेट अलग अलग से कफ सिरप्स नहीं लेने पड़ेंगे। बेस्ट बात ये भी है कि इट्स एक्सपोर्टेड टू मोर देन 35 कंट्रीज, ऑलमोस्ट टू 35 कंट्रीज़, विच अश्योर्स कि इसकी क्वालिटी जो है बहुत अच्छी है। सो कोफुल इज़ अ ब्रांड जो यू मस्ट हैव एज अ नेसेसिटी इन योर हाउस होल्ड, क्योंकि ये अमेजिंग है। यहाँ पे हमारे पास है कोफुल के गार्गल। तो ये 100 ml के बॉटल में आते हैं। इसकी प्राइसिंग आप देखो स्क्रीन पर दिख रहे हैं, 125। और ये इसे आपको डाइल्यूट करने की ज़रूरत नहीं है एक्स्ट्रा पानी में, ये ऑलरेडी डाइल्यूटेड फॉर्म में आता है। ये डायरेक्टली रेडी टू यूज़ गागल है। इसे आप 10 to 15 ml ले फॉर लाइक 30 सेकेंड्स आप गागल करें और इससे फिर आप डिस्कार्ड कर दें। ये आपको आपके ब्रेथ को बहुत ही फ्रेश सा एक फ़ील देता है। यहाँ एक कैप भी अवेलेबल है जहाँ पे सारे मेजरमेंट्स मेंशन है। 5 to 10 ml ही आपको लेना है। ये
थ्रोट इन्फेक्शन अगर आपको कुछ है तो आपको उसमें भी हेल्प करता है। जैसे मैंने कहा इसमें मिंटी सा टेस्ट है, एक फ्लेवर है जो आपको बहुत ही कूलिंग और सूदिंग इफ़ेक्ट देता है, फ्रेश ब्रेथ देता है। सो या कोफल, आई रियली लाइक यू बड़ी और आई एम श्योर मेरी यूट्यूब फैमिली को भी कोफल अब बहुत पसंद आने वाला है। जस्ट इन केस अगर आप लोगों ने ये ब्रांड ट्राई नहीं किया है, इट्स हाईली हाईली रिकमेंडेड। और ये आ गया है एक छोटू सा बहुत ही लवली सा कोफल का चूइंग टैबलेट्स। बेस्ट बात है शुगर फ्री है, सो ये हर किसी के लिए सेफ़ टू यूज़ है। प्राइस ये 46 रुपीज़ के आते हैं, 60 टैबलेट्स मिलते हैं आपको इसके अंदर। ये आपको थ्रोट इन्फेक्शन में ये हेल्प करता है। ये आपको छोटे मोटे ना जैसे सर्दी ज़ुकाम में जब हमारी खांसी वगैरह होती है तो आप तब भी यूज़ कर सकते हो। ये से छोटे छोटे टैबलेट्स में आते हैं, आप देखो। ये आप एज अ माउथ फ्रेशनर भी यूज़ कर सकते हो। सो इसे आप बहुत इजीली बिल्कुल ट्रैवल फ्रेंडली है। आप इसे अपने पर्स में, अपने पॉकेट में कहीं भी रख कर ट्रैवल कर सकते हो। लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज़ द रब विच वी हैव, एंड ये 125 नॉट 125 25 ml का आता है, 60 रुपीज़ का है। लाइक एनी अदर रब अवेलेबल इन द मार्केट, बट इसमें क्या खास है कि इसमें बहुत सारे आयुर्वेदिक हर्ब्स एंड ये 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से बना हुआ है। एंड कोफल इज़ अ ट्रस्टेड ब्रांड। जैसे मैंने कहा ये 35 कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट होता है। एंड अगर कोई चीज़ बाहर हमारी कंट्री की एक्सपोर्ट होती है विच मीन्स कि इसकी क्वालिटी टेस्टेड है एंड हर कोई इसे पसंद करता है। आप देखो मैंने इसे यूज़ भी ऑलरेडी कर लिया है, बहुत ही ईज़िली ग्लाइड हो जाता है, बिल्कुल भी थिक नहीं है, बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है आपकी स्किन में। पेन रिलीफ है, हेडेक वगैरह के लिए आप यूज़ कर सकते हो, नेशनल इंजेक्शन के लिए यूज़ कर सकते हो, लाइक जैसे हम अपने नॉर्मल अदर रब्स को यूज़ करते हैं, बट दिस इज़ कम्प्लीटली फ्रेंडली। तो आप ज़रूर गो फॉर कोफल। सो आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी है और आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को हिट करो और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि मैं ये अभी ऐसे सीजन्स चल रहे हैं इसलिए मैं कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियोस ला रही हूँ अदर देन एंटरटेनिंग वीडियोस। मेरा टकलू और क्या, हाँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ज़रूर हिट करना। एंड और क्या करना होता है झलक, बस दैट्स इट। कमेंट करना, बताना आपको कैसे लग रहे हैं मेरे वीडियोस, और भी चीज़ें शेयर करो, बातें करेंगे और क्या। चलो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। एक्चुअली बहुत सारे वीडियोस पेंडिंग है, आई मीन विश्वकर्मा की भी आप लोगों ने बोला कि आपको देखना है तो मैं डालूँगी वीडियो। और ठीक है, जो भी है पुराने मेरे पास वीडियोस पड़े हुए हैं ऑलरेडी जो मैंने आपसे पूछा था। जस्ट इन केस इफ यू वांट टू वॉच आई विल अपलोड दैम, इफ यू डोंट वांट टू वॉच इट्स कूल फाइन, बट एज यू गाइस सेड यू वांट टू वॉच इट तो फिर मैं अपलोड करती रहूँगी। चैनल पे ट्यून रहना, मेरा चैनल सुपर एक्टिव है। फॉर दोस्त हु सेज कि अरे ज्योति लॉन्ग टाइम नो सी, तो आपने मुझे नहीं देखा क्योंकि आपने चैनल को ये सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को हिट नहीं किया। तो प्लीज़ बेल आइकन को हिट करो ताकि आप ज्योति और उसके वीडियोस को हमेशा देख पाओ, क्योंकि मैं हमेशा सुपर एक्टिव हूँ अपने चैनल पर। अभी फ़िलहाल कुछ महीनों से छोड़ ऐसे ही रहूँगी, इससे भी ज़्यादा हाइपर एक्टिव हो जाऊँगी। अच्छे व्यूज़ और अच्छे मेरे फैमिली मेम्बर्स बढ़ते रहे तो क्योंकि उससे मोटिवेशन मिलता है। चलो, टेक वेरी गुड केयर ऑफ़ योर सेल्फ, मेंटेन डिस्टेंस और हाइजीन मेंटेन करें, हाथ अपने सैनिटाइज़ करें, खुद को भी सैनिटाइज़ करें, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें, मास्क ज़रूर पहने, and hope we fight this pandemic really soon. So bye bye.